नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य पंडित यतीश कुमार अपने YouTube चैनल वाई के प्राकृतिक चिकित्सा में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने जोड़ों के दर्द, जोड़ों में सूजन आदि के लिए एक बहुत ही सफल देसी जड़ी बूटी का प्रयोग बताया था। इस वीडियो में हम आपको सभी प्रकार की खांसी के लिए एक बहुत ही सफल देसी जड़ी बूटी के बारे में बताएंगे, जिसका प्रयोग करके आप सभी प्रकार की खांसी में स्थायी रूप से लाभ पा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हम प्रत्येक संडे यानी रविवार को एक नया जड़ी बूटी का योग लेकर उपस्थित होते हैं। तो यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो आप तक लगातार पहुंचती रहे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सभी प्रकार की खांसी के लिए एक बहुत ही सफल देसी जड़ी बूटी बताएंगे, जिसका नाम है पवाड़ के बीज। पवाड़ के बीज, ये पवाड़ के बीज ये आपको जड़ी बूटी विक्रेताओं के यहाँ आसानी से ये आपको मिल जाते हैं। इन्हें चक्रमर्द, चकवड़ आदि अनेक नामों से भी जानते हैं। तो यह पवाड़ के बीज आपको 25 ग्राम लेने हैं और यह सरसों के तेल में यानी मस्टर्ड ऑयल में इनको डाल करके पकाना है। और जब यह बीज पक करके बिल्कुल काले हो जाएं, उसके बाद इनको उतार करके ठंडा कर लेना है और तेल से अलग आपको कर लेना है। और उसके बाद इनमें से तेल बिल्कुल छूट जाए तो किसी सूती कपड़े में इनको रख करके रगड़ रगड़ के तेल इनका बिल्कुल छुड़ा देना है। और उसके बाद 2 दिन तक हवा में इनको सुखा देना है। 2 दिन सुखाने के बाद इनको पीस करके बारीक कपड़छन पाउडर बना लेना है और एक शीशी में भर करके रख लेना है। 2 रत्ती सुबह, 2 रत्ती शाम को शहद में मिला करके चाटना है। कितनी भी पुरानी कठिन से कठिन खांसी हो, बिल्कुल कुछ ही दिनों में जड़ से समाप्त हो जाती है। बहुत ही सफल देसी घरेलू प्रयोग है। इसका प्रयोग करें और लाभ उठाएं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। इसके साथ ही आपको कुछ परहेज करना है, जिसमें खट्टे और ठंडे जैसे दही, चावल, उड़द की दाल, अरबी, गोभी, बैंगन, बाजार की चाट पकौड़ी आदि का आपको परहेज करना है। तो इसका प्रयोग करें और लाभ उठाएं। तो दोस्तों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल वाई के प्राकृतिक चिकित्सा को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए। आगामी वीडियो में फिर मिलेंगे किसी महत्वपूर्ण योग के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।